देखो खान, इसमें भी पावर आ रहा है, ठीक है, इसमें भी पावर आ रहा है, ये मेन पावर है। बाद में इंडोर कम्युनिकेशन केबल जा रहा है ना इंडोर को, इसमें जाके रेड में पावर आ रहा है, ब्लैक में भी पावर आ रहा है, येलो में भी पावर आ रहा है, और कैपेसिटर में पावर नहीं आ रहा है। कैपेसिटर में जाके किधर भी पावर नहीं आ रहा है। कैपेसिटर में मेरे को डाउट कैपेसिटर का दिख रहा है ये। पावर नहीं छोड़ रहा है। हाँ